हेलो। सर मैं लुटेरा बैंक से सपना बात कर रही हूँ। हाँ मैडम बोलो। आपने लोन के लिए अप्लाई किया था क्या? हाँ मैडम। सर आप लोन किस चीज के लिए लेना चाहते हैं? IPL में सट्टा लगावे। सर आपको लोन तो मिल जाएगा, लेकिन उसके लिए आपको कुछ गिरवी रखना पड़ेगा। कछु गिरवी रखने आए? जी सर बताइए, आप क्या गिरवी रखेंगे? मैडम हमारे पास गिरवी रखवे तो कछु नहीं है, लेकिन एक घर भाई है, घर भाई गिरवी रख जे। हाँ सर, घर वाली गिरवी रख जाएगी। आप बताइए आपको कितने रुपए का लोन चाहिए? माँ तो 49 रुपया को।